vowel E. See, E. E says A. E says A. And today we will do two sounds. N, N and N. So let's start. N, N, N. और यदि यहाँ पे हम ये कर देते तो ये क्या बन जाता? It was an. And this is N. धीरे आवाज आती है. And जहां पे ए लगा, it gives big sound. And where it is E, so it gives small sound. An. So I'm just going to rub it. So what is this? Who is this? A lion. And where the lion lives, that is called den. And where you people live? You live in the house. Birds lives in the nest. Dog live in the kennel. And hen live in the coop. Is that? सब लोग जहां रहते हैं उसका एक नेम होता है. जैसे वाटर एनिमल्स है, दे लिव इन द वाटर, वो उनका हाउस है. सो लॉयन लिव इन द डन. ये जो पत्थर से बनी होती है, इट इज कॉल्ड डन. डैन नहीं, डन. वर्ड इज डन. Before N, we will write the N, done. आप दोनों में डिफ्रेंशिएट करोगे. इट मीन्स आप डैन भी बोलोगे और डन भी बोलोगे, तो आपको पता चलेगा हमारा वर्ड क्या है. आवर वर्ड इज डन. डन. जब एक होता है, आई एम हाइडिंग दिस, ये एक आदमी है, इट इज कॉल्ड मैन. बिग साउंड कम्स, एक पे बिग साउंड ए लग जाता है, मैन. और जब टू हो तो बोलते हैं मेन, थ्री हो तो बोलते हैं मेन, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 तो हम बोलेंगे मेन. सो हियर आर 3 men. So we will write here N के आगे हम लगा देंगे म, men. और यहां पे यदि ये हो जाता, ए लगा होता, तो ये क्या बनता? मैन. दोनों में डिफरेंस पता चला. द वर्ड इज men. ये क्या है? इट्स नंबर 10. आफ्टर 9 comes 10. Ten. Oh, hen. And what the gives hen? Hen gives us. Hen gives us egg. रोज खाओ अंडे, संडे हो या मंडे, रोज खाओ अंडे. हमको अंडे खाने, जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं, दे मस्ट हैव एग. एग में हमको प्रोटीन मिलता है. सो hen gives us egg. N. इसके पहले we will put n, hen. और यदि यहाँ पे हम ए लगा देंगे तो ये बन जाएगा hen. It's not hen. This is before n we will write pen. हमने ये वाला भी पिक्चर किया था. It was pan. अब देखो दोनों में डिफरेंस पर देखो. यहाँ पे ए लगा हुआ है, यहाँ ई लगा हुआ है.
सो इट इज पेन, साउंड धीरे आती है, एंड दिस इज पैन। दोनों में डिफरेंशिएट पता चल गया। सो वन मोर टाइम वी विल रिवाइज। ड ए न डन, म ए न मन, ट ए न टन, ह ए न हन, प ए न पेन। It's only 5 words. So we will do one more sound. We will do act, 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 act. अच्छा, अब देखिए ये दो लोग क्या कर रहे हैं, हैंडशेक कर रहे हैं। तो रामू met with श्यामू, रामू met with श्यामू, रामू श्यामू से मिला। So before act the word will be, and लिख देंगे तो word will be met, म एट met। ओ इसलिए हम मैजिक करें। ये क्या है, मैट। और मैट क्या होता है, वेयर वी सिट, जिसके ऊपर बैठते हैं वो मैट होता है, और मिलते हैं तो वो क्या हो जाता है, मेट। ये क्या है, जेट। बिफोर एक्ट वी विल राइट जे, ज एक्ट जेट। एंड दिस इज नेट। जब फिश को कैच करते हैं ना तो समटाइम वी कैच द फिश विथ नेट। बिफोर एक्ट वी विल राइट हियर न, न एक्ट नेट, न एक्ट नेट। धीरे साउंड है, नेट, पेट। और ये क्या, ओ ये तो गीला है, ये बॉय जो है नहा के आया है। सो दिस इज, देखो पानी गिर रहा है ना, इसका पानी गिर रहा है ना, तो ये बॉय क्या है। बिफोर एक्ट वी विल राइट W। Again I am going to write act, vector। अच्छा, कई बेबीज क्या करते हैं, वो लिखते हैं ना तो ये गोल बना देते हैं। डोंट मेक दिस सर्कल हियर, यू हैव टू राइट W लाइक दिस। ये देखो ऐसा होना चाहिए, ओके। ये क्या है, वेट। गीला है, पानी गिर रहा है, नहा के आती है तो गीले होते हैं ना। और कई बार कपड़े सूखते हैं, हम मम्मा कपड़े सुखाती हैं तो उनमें से टप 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 पानी गिरता है, तो वो क्या होते हैं, क्लोथ क्या होते हैं, वेट। आप हैंड वॉश करते हैं तो आपके हैंड्स क्या हो जाते हैं, वेट। गीला होता है उसको बोलते हैं वेट। और ये क्या है, ये अपनी पपी को, ये दिस बॉयज, दिस पपी, जो बॉय है ये पपी को प्यार कर रहा है, उसको नहला रहा है, उसको सोप लगा के अच्छे से उसको बाथ दे रहा है। तो ये बॉय का ये क्या हो गया, पेट। बिफोर एक्ट वी विल राइट हियर प, पेट। ये जो है डॉग है, इस बॉय का पेट है। आप लोगों के घर में भी पेट होंगी, पेट कैट हो सकती है, पेट रैबिट हो सकता है, आपके पास डॉग हो सकता है। ओके, वन मोर टाइम वी विल रिवाइज। म एक्ट मेट, ज एक्ट जेट, न एक्ट नेट, व एक्ट वेट, प एक्ट पेट। ओके, रिवाइज इट, रीड इट and write in your notebook. Both sound you will write in your notebooks. Again I will come in another class. Till then, bye.